इनको स्कोलोसिस था और स्कैपुला का रोटेशन था, अभी उसको सेट करके दे रहे हैं, है ना। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, गर्दन एक तरफ करिए, उस तरफ करिए, हाँ ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स छोड़ेंगे, है ना, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स छोड़ेंगे, बस बहुत बढ़िया, ढीला छोड़िए, बहुत बढ़िया, ठीक, लेटिए इधर सर, और ढीला छोड़ेंगे, ढीला छोड़िए, बस सीधे लेटिए, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स, बस चलो खड़े हो जाओ। स्कोलियोसिस काफ़ी हद तक ठीक हो गया। नेक का भी अभी हम लोग एडजस्टमेंट के पहले देख रहे थे, हम था इधर, हम भी काफ़ी कम हो गया। हाथ को उठाइए ऊपर, सीधा उठाइए, पूरा उठाइए, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, नीचे करिए, गुड, दूसरा हाथ उठाइए, बहुत बढ़िया, ठीक, गुड, डाउन, बंद कर दो वीडियो।